तो दोस्तों आज मैं आई थी अपने पुराने स्कूल में। तो आप देख सकते हो कितना खूबसूरत बन चुका है अभी ये। और आप देख सकते हो यहाँ पे, मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले भोजन माता की रसोई है। उसके बाद ये वाला जो कमरा है ये नया बना है यहाँ पे। और मैंने कुछ थॉट वगैरह कैप्चर किए। यहाँ पे गार्डनिंग बहुत अच्छी कर रखी है। और देखो सरस्वती माँ की फ़ोटो आई मीन यहाँ पे इन्होंने बना रखा है। तो टाइल्स भी यहाँ पे लग चुके हैं हम। और पीछे यहाँ पे हमारे भैरव देवता का मंदिर है। तो देखिए दोस्तों कितना पुराना मतलब हो चुका है अब। और यहाँ पे हमने घास भी ला दिया है नीचे से काट के। तो अभी हम घर जा रहे हैं।